हाँ जी मैम, क्या हाल है? बढ़िया सर, आप बताओ। मैं बहुत बढ़िया। बस आपके लिए एक चैलेंज लेके आया। आपको ना 1.5 मिनट के अंदर अपनी ग्रेवी मोमोज की प्लेट बनानी है, और बना ली ना आपको मिलेंगे 500 रुपए कैश। 90 सेकंड में नहीं, मैं 30 या 40 सेकंड में ट्राई करूंगी बनाने की। इतनी जल्दी बना दोगे? हाँ जी, 1.5 साल से बना रहे हैं। कौन सी ग्रेवी वाली बनानी है ना? हाँ जी। स्टार्ट करो आप। स्टार्ट शुरू हो जाइए, फटाफट फटाफट फटाफट। यहाँ पे देखिए भाई, सेकंड हो चुके हैं और फुल स्पीड में भाई साहब चालू है यहाँ पे एसटी मोम वाली मैम। और बहुत बढ़िया। आप क्या लग रहा है, बना पाओगे? हाँ हाँ बिल्कुल। आपको क्या लग रहा है भाई? नहीं हो पाएगा। नहीं हो पाएगा भाई, मेरे हिसाब से मुझे लग रहा है हो जाएगा। और अभी से सारी चीजें डल चुकी है एकदम फुल स्पीड में। क्या बात है। ओ भाई साहब, ऐसा तो नहीं है कच्चे खिला दोगे? नहीं नहीं।